इमेजिन आप एक पेड़ की तरफ देख रहे हैं जो कि हरे पत्तियों से भरा है, पर क्या वो सच में ऐसा है? क्या वो इसलिए हरी दिख रहा है क्योंकि आपकी आंखें लाइट को उस तरह से दिखती है और समझती है? क्या हमें चीजें जैसी दिखती और एक्सपीरियंस होती है वो सबके लिए एक जैसी है, या फिर इसमें कुछ और गहराई है? ये एक सवाल है जो फिलोसोफर्स पूछते हैं जब वो नेचर ऑफ रियलिटी के बारे में बात करते हैं। ज्यादातर लोगों का मानना है कि सारी चीजें मैटर और एनर्जी से बने हैं, वही उनमें से कुछ का मानना है कि सब कुछ थॉट्स और आइडिया से बने हैं, यानी ये सिर्फ हमारे माइंड में है। और मेरा मानना है कि ये शायद दोनों चीजों से बनी है, यानी ये मेंटल और फिजिकल दोनों है, और ये इस पर डिपेंड करता है कि हम कहाँ हैं और कौन है। ये एक बड़ा सवाल है जिसका शायद कोई इजी जवाब नहीं है।